हाय गाइस, आज इस वीडियो में बात करेंगे भारतीय जनगणना 2011 के बारे में। ठीक है, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अभी रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम में इससे क्वेश्चन जरूर आ रहे हैं, इसलिए मैं यह वीडियो लेकर आई हूँ। मैं इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट बताते जाऊँगी एक्स्ट्रा में, आप इनको नोट करते जाइएगा। ठीक है, तो जनगणना की बात करें तो सर्वप्रथम जनगणना कराने का श्रेय स्वीडन को जाता है, जिसने 1749 में सर्वप्रथम जनगणना कराया था। ठीक है, नेक्स्ट है भारत में पहली बार विधिवत जनगणना प्रारंभ हुई 1872 में लॉर्ड मायो के समय में। तो लॉर्ड मायो के समय में 1872 में भारत में पहली बार विधिवत जनगणना प्रारंभ हुई। नेक्स्ट है भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत हुई 1881 में लॉर्ड रिपन के समय में। भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत हुई 1881 में लॉर्ड रिपन के समय में। नेक्स्ट है आज़ाद भारत की पहली जनगणना हुई थी 1951 में। नेक्स्ट है जनसंख्या का महाविभाजन वर्ष 1921 कहलाता है। जनसंख्या का लघु विभाजक वर्ष कहलाता है 1951। अब जनगणना से संबंधित अनुच्छेद है, तो जनगणना से संबंधित अनुच्छेद है अनुच्छेद 246 और जनगणना विषय है 7वीं अनुसूची के संघ अनुसूची। ठीक है, और जनगणना की अवधि प्रत्येक 10 वर्ष पर होती है, यानी कि जनगणना प्रत्येक 10 वर्ष में होती है। और जनगणना का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जनगणना का अध्ययन डेमोग्राफी जानने की कहलाता है। 2011 की जनगणना का आदर्श वाक्य क्या था? तो 2011 की जनगणना का आदर्श वाक्य हमारी जनगणना हमारा भविष्य। ठीक है, और जनगणना का शुभंकर है प्रागणक शिक्षिका। पहली बार जाति आधारित जनगणना कब हुई थी? तो पहली बार जाति आधारित जनगणना 1931 में हुई थी। नेक्स्ट है विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट है जनगणना 2011 देश की जनगणना है 15वीं और स्वतंत्र भारत की है 7वीं। नेक्स्ट है जनगणना 2011 में कुल 29% शामिल थे। नेक्स्ट है देश की कुल जनसंख्या है 121.08 करोड़। ठीक है, नेक्स्ट है विश्व की जनसंख्या का भारत में है 17.5%, यानी कि अगर पूरा विश्व 100% है जनसंख्या तो इंडिया उसका 17.5% है। ठीक है, नेक्स्ट है भारत में पुरुषों की जनसंख्या 62.31 करोड़ है और भारत में महिलाओं की जनसंख्या 58.74 करोड़ है। शिशु जनसंख्या 0 से 6 आयु समूह का 16.44 करोड़ है। ठीक है, और दशकीय जनसंख्या वृद्धि 2001 से 2011 के समय में 18.19 करोड़ हुई है, जो 17.7% बढ़ा है। ठीक है, जनसंख्या घनत्व है 382 वर्ग व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ठीक है, नेक्स्ट है लिंगानुपात है 1000 पुरुष में 943 महिलाएं। नेक्स्ट है साक्षरता दर। ठीक है, तो साक्षरता दर 73% है। पुरुष साक्षरता दर है 80.9% और महिला साक्षरता दर है 64.6%। ये एग्जैक्ट डाटा पूछ लिया जाता है, आपसे पूछा जाएगा पुरुष साक्षरता दर क्या है। ऑप्शन में दिया रहेगा 80, 85, 82 या 75। आप 80.9 है तो 80 में आप लगा सकते हो। ठीक है, ऐसे एग्जैक्ट डाटा पूछ लिया जाता है, तो आप ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश सर्वाधिक जिलों वाला भी राज्य है, जिसमें कुल उत्तर प्रदेश में कुल 75 जिले हैं। नेक्स्ट है न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य है सिक्किम। न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य है सिक्किम। नेक्स्ट है सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित राज्य है दिल्ली। ठीक है, सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित राज्य है दिल्ली। नेक्स्ट है न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित राज्य है लक्षद्वीप। और नेक्स्ट है आपका जनसंख्या की दृष्टि से 4 सबसे बड़े राज्य है उत्तर प्रदेश, नेक्स्ट है महाराष्ट्र, फिर बिहार और पश्चिम बंगाल। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है थाने। ठीक है, महाराष्ट्र में है, जो कि जिसमें 1.10 करोड़ लोग रहते हैं 2011 के समय में। ठीक है, उतनी जनसंख्या थी उस समय में। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला दिबांग घाटी है, जो अरुणाचल प्रदेश का है। ठीक है,
सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है बिहार। नेक्स्ट है आपका न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट है आपका सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली। ठीक है। नेक्स्ट है न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। नेक्स्ट है सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला है उत्तर पूर्व दिल्ली। नेक्स्ट है न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है दिबांग घाटी अरुणाचल प्रदेश। ठीक है। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य है केरल, जिसमें 1000 पुरुषों में से 1084 महिलाएं रहती है। ठीक है। जैसे कि इंडिया का था कि 943 महिलाएं थी प्रति 1000 पुरुष में, और केरल का सबसे अधिक है। केरल राज्य का है लिंगानुपात 1000 पुरुषों में से 1084 महिलाएं। ठीक है। और सबसे कम लिंगानुपात राज्य वाला है हरियाणा, जिसमें महिलाएं सिर्फ 879 है पुरुषों के 1000 पुरुषों की अपेक्षा। ठीक है। नेक्स्ट है आपका न्यूनतम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश, तो दमन एवं द्वीप है। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश है पुदुचेरी। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है पुदुचेरी। ठीक है। और न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला है दमन एवं दीव। सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य है केरल, कुल 94% इसमें लोग साक्षर है 2011 की जनगणना के अनुसार। ठीक है। और न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य है बिहार। और नेक्स्ट है आपका सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप। न्यूनतम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है दादर एवं नागर हवेली। ठीक है। नेक्स्ट है आपका सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है सरचिप, जो मिजोरम में है। नेक्स्ट है आपका न्यूनतम साक्षरता वाला जिला है अलीराजपुर मध्य प्रदेश का। ठीक है। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि एकमात्र राज्य जहाँ पे जनसंख्या घटी है, ठीक है, तो वो है नागालैंड। नागालैंड ही एकमात्र राज्य है जहाँ पे जनसंख्या घटी है। ये भी आप लोग याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा आप लोग इसको। नेक्स्ट है आपका वर्तमान समय में भारत के जनगणना आयुक्त कौन है? तो वर्तमान समय में भारत के जनगणना आयुक्त शैलेश है। ठीक है। और 2011 के जनगणना आयुक्त है श्री चंद्रमौली जी। ठीक है। तो शैलेश जी IAS ऑफिसर है 1985 बैच के। ठीक है। और 2011 की जनगणना के प्रथम चरण की अवधि 1 अप्रैल 2010 से सितंबर 2010 के अंत तक था। जनगणना 2011 के द्वितीय चरण की अवधि 9 से 28 फरवरी 2011 तक था। ठीक है। और भारत में प्रथम बार जाति आधारित जनगणना, ये मैंने पहले ही बताया था, 1931 में हुई थी, है ना। नेक्स्ट है आपका जनसंख्या की दृष्टि से 5 बड़े राज्य, तो उत्तर प्रदेश पहला है, महाराष्ट्र दूसरा है, बिहार तीसरा, पश्चिम बंगाल है चौथा, और आंध्र प्रदेश है 5वां। ठीक है। नेक्स्ट है आपका सर्वाधिक दशक की वृद्धि वाले राज्य, तो ये आपका पहला है मेघालय, दूसरा है अरुणाचल प्रदेश, तीसरा बिहार, चौथा जम्मू कश्मीर, 5वां है झारखंड। नेक्स्ट है सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले राज्य। ठीक है। तो पहला है आपका बिहार, दूसरा है पश्चिम बंगाल, तीसरा है केरल, चौथा है उत्तर प्रदेश, 5वां है हरियाणा। ये जो डाटा है ना, आप लोग इसको याद रखिएगा ज़रूर से। ठीक है। नेक्स्ट है आपका सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्य, तो सर्वाधिक लिंगानुपात ये मैंने पहले भी डिस्कस किया है कि पहला तो है केरल, दूसरा है तमिलनाडु, तीसरा है आंध्र प्रदेश, चौथा है मणिपुर, 5वां है छत्तीसगढ़। ठीक है। और सबसे कम लिंगानुपात आपका हरियाणा में था, जो कि महिलाएं जिसमें थी 879 प्रति 1000 पुरुष में। ठीक है। और सबसे अधिक है केरल में, जिसमें पुरुष 1000 है और
महिलाएं 1084 है। ठीक है। नेक्स्ट है आपका सर्वाधिक साक्षरता वाले राज्य। तो सर्वाधिक साक्षरता वाले राज्य में केरल फर्स्ट में है, मिजोरम सेकंड, तीसरे में है त्रिपुरा, चौथे में है गोवा और पांचवें में है हिमाचल प्रदेश। मैंने इसमें सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किया है जो मैंने बताया, आप लोग इनको नोट करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा।